हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पूर्वी स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल हेल्थ एंड होम्योपैथी पे। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हो और आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आगे के वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। मैं आपको बताऊंगी कि कफ के क्या कॉजेज है, क्या उसके टाइप्स है, कफ को ठीक करने के लिए घरेलू नुस्खे क्या है और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट क्या है कफ की। कफ यानी कि खांसी। खांसी कब होती है? जब हमारे एयर पैसेजेस में कोई सब्सटेंस इरिटेट करता है एयर पैसेज को, तो ये बॉडी का रिफ्लेक्स एक्शन है। इसके थ्रू बॉडी वो सब्सटेंस जो इरिटेट करता है एयर पैसेज को उसको निकालती है। अगर हम कफ को टाइम और ड्यूरेशन के बेसिस पे क्लासिफाई करेंगे तो दो टाइप का कफ है, अक्यूट और क्रोनिक। अगर हम उसको क्लासिफाई करेंगे कैरेक्टर ऑफ कफ के बेसिस पे तो चार टाइप के कफ होते हैं। एक होता है ड्राई कफ, वेट कफ, तीसरा होता है क्रूपी कफ, फोर्थ इज वूपिंग कफ। अक्यूट कफ मतलब जब कफ होगा और 3 वीक्स के अंदर आपका कफ ठीक भी हो जाएगा, वो अक्यूट कफ है, जैसे कि आप फ्लू में देखेंगे। और क्रोनिक कफ, अगर आपको कंटिन्यू कफ है और वो 3 मंथ्स के ऊपर चला गया, आपको कंटिन्यूस कफ हो रहा है 3 मंथ्स तक या 3 मंथ्स के ऊपर, उसको बोलेंगे क्रोनिक कफ। जैसे निमोनिया में देखा जाता है, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में, अस्थमा में, सीओपीडी मतलब क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीजेस में। इन सब डिजीजेस में जो कफ देखा जाता है वो काफ़ी क्रोनिक होता है और वो 3 मंथ्स से ज़्यादा लास्ट करता है। ड्राई कफ में म्यूकस नहीं होता, आपको सिर्फ खांसी होगी पर बलगम नहीं निकलेगा। और ड्राई कफ अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को अफेक्ट करता है, जैसे नोज, थ्रोट और एयरवेज को। और ड्राई कफ माइल्ड होता है। वेट कफ की बात करेंगे तो वेट कफ में म्यूकस होता है, अगर आप खांसोगे तो बलगम निकलेगा। उसमें लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक ये अफेक्ट होता है, मतलब लंग्स में इन्फेक्शन होता है और वॉइस बॉक्स के बिलो नीचे, वॉइस बॉक्स के नीचे इन्फेक्शन होता है और इसमें वीजिंग सुनाई देता है, मतलब जब हम पेशेंट को एग्जामिन करेंगे तो आपको खड़खड़ आवाज सुनाई देगा। तीसरा टाइप है क्रूपी कफ। क्रूपी कफ, इसको हम लोग बार्किंग कफ भी बोलते हैं। इसमें काफ़ी सीवियर कफिंग होता है और क्रूपी कफ में विंड पाइप के अराउंड, वॉइस बॉक्स के अराउंड और ब्रोंकियल ट्यूब्स के अराउंड बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है। और फोर्थ टाइप है इसका वूपिंग कफ, जिसको हम हैकिंग कफ भी बोलते हैं। वूपिंग कफ में लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो जाता है, मतलब लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है और उसमें इतना ज़्यादा सीवियर कफ होता है कि ऑक्सीजन डेफिशिएंसी की वजह से फेस पर्पल लगने लगता है। कफ के कॉजेस में सबसे इंपॉर्टेंट कॉज है एलर्जन, जैसे डस्ट पार्टिकल्स की वजह से कफ होता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट कॉज है इरिटेंट्स। इरिटेंट्स में स्ट्रॉन्ग परफ्यूम्स, एयर फ्रेशनर्स, स्मोकिंग या फिर पोल्यूशन। उसके बाद कुछ मेडिकल कंडीशंस में जैसे कफ होता है, जैसे मैंने आपको बताया, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, निमोनिया और क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीजेस। अब मैं आपको घरेलू नुस्खे बताती हूँ, घर पे आप क्या क्या कर सकते हैं जिससे आपको कफ में रिलीफ मिलेगा। आप हनी ले सकते हो, हनी को थोड़ा ल्यूकवार्म करके उसमें पिंच ऑफ सॉल्ट डालोगे तो सॉल्ट विल वर्क एज ए एंटीसेप्टिक। उसके बाद आप जिंजर टी ले सकते हो, जिंजर का जूस ले सकते हो, या फिर आप मिल्क में हल्दी डाल सकते हो, वो आप ले सकते हो, गरम मिल्क विथ टर्मरिक। और उसके बाद स्टीम इनहेलेशन आपको लेना है सो दैट यू विल फील बेटर। हनी को थोड़ा ल्यूकवार्म करके उसमें ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कीजिए, वो भी हेल्पफुल होगा। उसके बाद अगर सीवियर कॉफिंग है और स्पेशली अगर कॉफिंग ज़्यादा एट नाइट है तो आपके सोने की पोजीशन में आपको ये चेंज करना है कि आपको एक की जगह 2 पिलो लेने हैं। हेड को थोड़ा रेस करेंगे तो ब्रेथलेसनेस ठीक हो जाएगा। सॉल्ट वाटर गार्गलिंग करें, उससे आपको बहुत बेटर लगेगा। और उसके बाद ब्रांडी को आप ले सकते हो, हाफ टी स्पून ऑफ ब्रांडी मिक्स्ड विथ हनी, दैट विल बी ऑल्सो यूजफुल इन ट्रीटिंग द कफ। अब बात करते हैं होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में। ड्राई कफ के रेमेडीज में आपको बताऊंगी और वेट कफ के। ड्राई कफ में पहली रेमेडी है एकोनाइट 200, वो आपको लेनी है दिन में 3 बार 5 ड्रॉप्स कंटिन्यूस लेनी है। एकोनाइट ज़्यादा तब यूज होगी जब ड्राई कफ एक्सपोजर टू कोल्ड एयर, ज़्यादा ठंडी हवा में रहने से अगर आपको ड्राई कफ हुआ है तो एकोनाइट यूज होगा। उसके बाद दूसरी रेमेडी है ब्रायोनिया। ज़्यादा मतलब ड्राई कफ सीवियर है और वो मूवमेंट से बढ़ता है तो आपको ब्रायोनिया यूज़ करना है, दिन में 3 बार आपको ब्रायोनिया 200 लेना है, 5 ड्रॉप्स। तीसरी रेमेडी है कॉस्टिकम। अगर ज़्यादा खांसने से यूरिन इनवॉलेंट्रीली पास होता है, जो कि काफ़ी देखा जाता है बच्चों और बड़ों में, ज़्यादा खांसने की वजह से इनवॉलेंट्रीली जब यूरिन पास होता है तो हमको लेना है कॉस्टिकम 200, दिन में 3 बार 5 ड्रॉप्स। बात करेंगे वेट कफ के बारे में। वेट कफ की मेडिसिन है, जैसे पहली दवाई है ड्रोसेरा 200, ये आपको वेट कफ में यूज़ होगी जब बहुत ज़्यादा ड्राई क्रूपी कफ होगा, बहुत ज़्यादा आपको बार्किंग कफ जो मैंने आपको बताया था उसमें आपको ड्रोसेरा यूज़ करना है 200, दिन में 3 बार 5 ड्रॉप्स, और आपको वो कंटिन्यूस लेना है, एटलीस्ट 1 वीक तक लेना है। उसके बाद है स्पॉन्जिया। ये जब बच्चे खास के बहुत ज़्यादा डिस्निया, बहुत ब्रेथलेसनेस होता है खास के, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मेडिसिन यूज़ होती है वो है स्पॉन्जिया 200, वो आपको दिन में 3 बार 5 ड्रॉप्स लेनी है।
ये दवाई है पर्ट्यूसिनम 200। ये भी आपको वूपिंग कॉफ में बहुत हेल्प करेगा। इसको भी आपको दिन में 3 बार लेना है, 5 ड्रॉप्स, एटलीस्ट 1 वीक तक लेना है। इससे आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे और आपका कॉफ ठीक हो जाएगा इससे। ये हो गई स्पेसिफिक मेडिसिन की बात। अगर कॉफ बहुत ज़्यादा सीवियर है या अगर आप नोटिस कर रहे हो कि कॉफिंग, जब आप कॉफ कर रहे हो तो सलाइवा में ब्लड आ रहा है, तो आपको इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है और इसके लिए आपको नियर बाय होम्योपैथ को कंसल्ट करना इंपॉर्टेंट है। आप डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए, केस टेकिंग दीजिए, पूरी तरह केस डिटेल अच्छे से दीजिए। अगर आप मुझे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको स्क्रीन पे दिखेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।